अरे बाप रे बाप, ये लड़की स्प्राइट को कुछ इस प्रकार से खोली, गलती से मुझे ना खोल दे। अरे बाप रे बाप, गलती से मुझे ना खोल दे क्योंकि बारी मेरी है केवल। अरे यार मैं भी क्या जुल्म किया था जो कि जुल्म में मुझे भुगतना पड़ रहा है। चलिए अब थोड़ा सुकून मिला है, लेकिन अब ये लोग क्या करेंगे मेरे साथ में। अरे बाप रे बाप, ये तो एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दे रहे हैं। अब तो मेरी काम खत्म हो गई है। अब मेरे साथ में ये लोग पागल लोग कुछ ऐसा हरकत करेंगे। अरे यार मुझे जल्दी से बाहर निकाल लो। अरे बाप रे बाप रे बाप। अरे तो मैं तो मर गया। अरे ठंडी के मारे जल्दी निकाल लो मुझे बाहर। अरे पागल लोग जल्दी निकाल लो। देखो तुम मेरे साथ क्या कर रहे हो। चलो पड़ोस वाले गेम करेंगे तो थोड़ा तो मजा ही आएगा। अब मेरे को मजा आ रहा है क्योंकि तुम लोग के सामने अच्छा हुआ। हमको लगा था कि मेरे साथ में केवल हो गया सब, बट तुम लोग के साथ में कुछ ऐसा हुआ। चलो फटाक से लाइक कर दो वीडियो को।